हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। ये सेंट्रो गाड़ी है और इसके अंदर जो समस्या आ रही है वो आ रही है इसका जो ये स्टीयरिंग वाला पंप है। ये क्या है, ये बेसिकली इसमें आवाज़ आ गई है, बहुत ज़्यादा नॉइज़ कर रहा था ये पंप। तो हम ये पंप दूसरा लेके आए हैं। इसमें बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी, गुनगुनाहट की। तो अभी हम ये पंप खोलने वाले हैं। इसमें हमने ये पीछे का भी बोल्ट वगैरह खोल दिया इसका, और ये पाइप वगैरह ये भी हमने ये खोल दिए, देख सकते हैं यहाँ। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका एक बोल्ट होता है, ये यहाँ बोल्ट है, ये देखिए ये वाला बोल्ट है ना, यहाँ ये इसके पीछे होता है ये वाला बोल्ट। तो ये वाला बोल्ट खोल के हम ये स्टीयरिंग पंप बाहर निकालने वाले हैं। और देखिए हमने दूसरा भी पंप हम लेके आए हैं, यहाँ देख सकते हैं। देखिए ये डाल के हम चेक करेंगे। और ये कैरी गाड़ी है, सुपर कैरी जो मारुति की है। ये देखिए इसका हमने गेयर बॉक्स भी रिपेयर कर रहे हैं। इसका क्या है, जो ये सापट होता है, काउंटर सापट जो पहले गियर के अंदर होता है, इसका बेयरिंग टूट गया। तो इसमें आवाज़ थी, हमने गाड़ी को चेक किया तो हमने इसका गियर बॉक्स को खोल के रखा है। अभी हम ये वाली गाड़ी का पंप खोल के इसमें डाल रहे हैं। इसमें छोटी गोटी लगती है 12 नंबर की, और पहले इंजन उठाना पड़ेगा थोड़ा सा इसके इंजन को ऊपर करना होगा, नहीं तो मैं पुली का बोल्ट खोलूँगा। ये 17 नंबर का पुली का बोल्ट खोल के तब मैं ये निकालूँगा। तब ये पुली का बोल्ट खोल के तब ये मैं खोलने वाला हूँ अभी। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। ओके, थैंक यू।